ये है स्नेक प्लांट। ये बहुत ही ऑक्सीजन देने वाला पौधा है। इन पौधों को हम धूप में और कम पानी में ग्रो कर सकते हैं। और ये जो ऑक्सीजन देने वाले प्लांट को हम अपने घर के अंदर, क्योंकि इन पौधों को बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं स्नेक प्लांट। कई वैरायटी हैं स्नेक प्लांट में। आप इनको बड़े बड़े पॉट में या स्मॉल पॉट में लगाकर घर के अंदर रखिए, जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिले।